गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस कई बार क्या होता है, जो हमारी ब्लूटूथ हेडफोन होती हैं उनका वन साउंड वर्क नहीं करता है। तो गाइस इसको कैसे रिपेयर करना है गाइस हम आपको इजी तरीके से बताएंगे। तो गाइस सबसे पहले आपको ये देख लेना है कि आपका कौन सा साउंड वर्क नहीं कर रहा। एग्जाम्पल के लिए गाइस जैसे कि हमारा ये वाला साउंड वर्क नहीं कर रहा हो या ये भी हो सकता है। तो गाइस जो भी आपका साउंड वर्क ना करे आपको उसको कुछ ऐसे खोलना है और देख लेना है कि उसका वायर तो नहीं टूटा है। अगर आपके उसका वायर ना टूटा हो या अगर टूट भी गया हो तो आपको उसको जोड़ के चेक कर लेना है। अगर गाइस यह चेक करे में भी नहीं वर्क करता है तो आपको क्या करना है, हम सिंपल तरीके से बताते हैं। आपको शोल्डर की मदद से इसको निकाल देना है। ऐसे निकालने के बाद गाइस आपको पहले इसको मल्टीमीटर से चेक करना है। तो मल्टीमीटर को हम यहाँ से बजर मोड पर सेट करेंगे ऐसे, और इसके साउंड को हम कुछ ऐसे प्लस और माइनस पे ऐसे चेक कर लेते हैं। तो ऐसे यह रीडिंग दे रहा है, यानी यह ठीक है। दोनों साइड से चेक कर लेंगे। यानी ठीक है गाइस, और यह वर्क कर रहा है और यह आवाज़ भी दे रहा है। और गाइस अगर आपका स्पीकर आवाज़ ना देता हो तो आपको क्या करना है गाइस, हम आपको बताते हैं। आपको कुछ ऐसे स्पीकर को निकाल देना है। जो आपका स्पीकर ख़राब हो गया हो आपको इसको निकाल के साइड में रखना है। और गाइस आपके पास जो भी ब्लूटूथ हेडफोन पड़ी हो और एक्स्ट्रा में अगर ना हो तो केवल लीड वाली ब्लूटूथ हेडफोन होगी, उसको आपको कुछ ऐसे खोल लेना है और उसके ऊपर वाला सिरा कुछ ऐसे निकालना है। हम आपको बताते हैं। और ऐसे दबा के खुलता है ये, आपको ये वाली ऐसे निकालना है। और गाइस आपको क्या करना है, इनको अनसोल्ड करना है। गाइस ऐसे आपको इसको निकाल देना है। जैसे गाइस आप इसको निकाल लोगे, अब आपको यहाँ चेक करना है कि ये इसमें लग जाएगा। नहीं लग रहा है तो आपको इसको भी निकालना पड़ेगा। तो गाइस इसको हम निकालते हैं। कुछ ऐसे हमने गाइस इसको निकाल दिया है और इसको हम इसी में सेट करना होगा। तो हमें कुछ ऐसे इसमें सेट करना है जैसे कि वह लगा हुआ था। अब गाइस ये तो हमारा ठीक हो गया है। अब इसमें हमें सोल्ड करना है, प्लस में प्लस और माइनस में माइनस को देना है। तो इसकी वायर को हमें बढ़ाना पड़ेगा यहाँ से खींच के। अगर ना निकले तो कोई दिक्कत नहीं है गाइस, हम ऐसे ही इसको सोल्ड करेंगे। प्लस में प्लस को देना है और माइनस में माइनस को देना है। तो प्लस और माइनस को आपको पहले चेक कर लेना है। इसको पहले अच्छे से देख लेना है कि कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है। तो गाइस इन दोनों में हम ये वाला सोल्ड कर देते हैं। ऐसे ऐसे हमें इसको सोल्ड कर लेना है। प्लस में प्लस को ऐसे 1 हमने लगा दिया है, सेकंड और कुछ ऐसे लगा देंगे। जो क्या होता है गाइस, अगर आपको ऐसे इसको सोल्ड करके कुछ ऐसे हमें पैक कर देना है। और गाइस कुछ इजी तरीके से आप अपने ऐसे इसको भी लगा सकते हैं। कुछ ऐसे इसको रिपेयर कर सकते हैं जो कि इजी तरीके से बताया है हमने। आपके पास कोई ओल्ड ईयरफोन होती थी जिसके यह ऐसे पड़े हुए होंगे आपके पास साउंड, उसके अंदर वाला आपको साउंड चेंज करना होता है। जो कि गाइस कुछ ऐसे होता है, अंदर वाला आप चेंज कर दोगे तो आपकी जो महंगी वाली ब्लूटूथ हेडफोन होगी कुछ अच्छे से रिपेयर हो जाएगी और आप कहीं भी उसको ले जा सकते हैं। क्योंकि आपको यह प्रॉब्लम नहीं होगी कि एक साउंड वर्क कर रहा है दूसरा साउंड वर्क नहीं कर रहा है। आपके दोनों साउंड वर्क करेंगे। कुछ आपको इतना सिंपल सोल्यूशन करना है जो कि इतने से स्पीकर से हो जाएगा। गाइस ये अंदर वाले स्पीकर हैं जो कि ख़राब हो जाते हैं
तो आपको इजी तरीके से इसको रिपेयर कर लेना है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।